कभी कभी जब आपकी बाइक की आवाज़ अचानक बदल जाती है तो हो सकता है वो किसी और कारण से बदली हो, लेकिन कभी टाइमिंग चेन ढूंढी जाती है, कभी टैपिट ढूंढे जाते हैं। ऐसे में छोटी सी ही प्रॉब्लम रहती है, लेकिन कभी कभी वो बड़ी बन जाती है, आप लोगों के लिए सरदर्दी बन जाती है। और बहुत से लोग परेशान भी हो जाते हैं, क्योंकि परेशान जिनको बाइक के बारे में नहीं पता है तो वो काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बाइक से संबंधित एक छोटी सी ऐसी प्रॉब्लम बताऊँगा जो आप लोगों के लिए बहुत बड़ी बन जाती है और उसको आप घर बैठे ही दूर कर सकते हैं। और इस वीडियो में मैं आपको जो बाइक दिखाऊंगा, ये ज़रूरी नहीं है कि जो मैं प्रॉब्लम दिखाऊंगा वो उसी बाइक के लिए लागू हो। आपकी किसी भी कंपनी की बाइक होगी तो सभी कंपनियों की बाइक में ये लागू होगा, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि बाइक में क्या क्या प्रॉब्लम आती हैं, लेकिन सबसे पहले आप देख लें कि ये अपाचे RTR 160 है। आपकी चाहे जो भी बाइक है उसके अंदर ये प्रॉब्लम हो सकती है। और अब मैं आपको इस बाइक को स्टार्ट करके दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। स्टार्ट करो। अब आप सुन सकते हैं इसकी आवाज़ को, थोड़ा सा इसके अंदर पिटपिटाहट की आवाज़ है, जिससे ये आवाज़ चेंज हो रही है। आप सुन सकते हैं इसके अंदर इसकी आवाज़ चेंज हो रही है और यही प्रॉब्लम है। और इसी की वजह से बहुत से लोगों के बताया जाता है कि इंजन में भी प्रॉब्लम है, या कुछ लोग ज़्यादा ही परेशान हो जाते हैं इस प्रकार की आवाज़ को लेके। तो मैं आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, लेकिन एक बार मैं आपको फिर से सुना देता हूं आवाज़। और अब मैं आपको दिखाता हूं कि इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है जिसकी वजह से ये आवाज़ इसकी चेंज हो रही है। और अब आप इसके साइलेंसर में देखें, आप लोग ध्यान से देखें इसके साइलेंसर में क्या प्रॉब्लम है। आपको साफ दिख रहा होगा किसी कीड़े ने इसके अंदर मिट्टी का घर बना रखा है, आपको दिख रहा होगा। और इसी वजह से इसकी आवाज़ चेंज हो जाती है। जब ये थोड़ा सा इसके अंदर मिट्टी लगी रहती है तो इसके अंदर पट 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 की आवाज़ आती है, जिससे आप लोग परेशान होते हैं कि कहाँ से इसके अंदर कौन सी प्रॉब्लम हो गई जिससे आवाज़ आ रही है। ये बहुत ही छोटी बात है। आप लास्ट में हो सकता है ये कहें कि इसके अंदर खोदा पहाड़ निकली चुहिया, तो आप देख सकते हैं। और अब मैं आपको इसको हटाने के बाद फिर आपको आवाज़ चेक करवाता हूँ कि इसकी आवाज़ कैसी है और इसकी आवाज़ चेंज हुई या नहीं हुई। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ। आओ इधर, इसको हटाओ। और अब स्टार्ट करो। ये देखें आप, ये निकल चुकी है और इसकी आवाज़ बंद करके स्टार्ट करो फिर से। तो आप देख सकते हैं ये वही अपाचे RTR है और इसकी आवाज़ बिल्कुल सही हो चुकी है। तो मैंने इस वीडियो में आपको दिखाया कि साइलेंसर में किस प्रकार से कोई कीट एक घर बना लेता है या मिट्टी जमा कर लेता है, जिससे आपकी बाइक की साइलेंसर की आवाज़ चेंज हो जाती है। और कभी कभी लगता है कि टाइमिंग चेन या टैपिट या किसी भी कारण से आ रही है और आप आवाज़ को ढूंढते रहते हैं। इसलिए मैंने आपको इस वीडियो में यही दिखाया जिससे आप घर बैठे अपनी बाइक की आवाज़ दूर कर सकते हैं। इसी प्रकार से अगर छोटी छोटी कोई भी प्रॉब्लम आती रहेंगी उनकी मैं वीडियो लाता रहूँगा आप लोगों के लिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें। और हाँ, जो इसके अंदर कीट था या जो जिसने भी घर बनाया था या जो मिट्टी जमा हुई थी, इस कीट का नाम मैं नहीं जानता हूँ, क्योंकि भाई मैंने जीव विज्ञान से कोई PhD नहीं की है। हाँ, इस कीट को हमारे उत्तर प्रदेश में कभी कभी बिल्ली के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा मुझे इसके बारे में कुछ भी नहीं पता है। अगर आपको पता है तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं कि ये कौन सा कीट है। तो मैं आशा करता हूँ आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।